हमारे जीवन में दो पहलू ऐसे हैं, अच्छाई और बुराई। ये जो है इस पृथ्वी पर ही रहते हैं, बाकी सब कुछ नष्ट हो जाता है। तो भाई के साथ देखो कुछ अच्छा करा होगा तो ऑटोमेटिक ऊपर वाले ने इसकी सहायता के लिए जेसीबी भेज दिया। भाई जेसीबी वाले को दिल से सलाम करते हैं कि ऐसे बंदे जो है भारत के अंदर हैं। और हमेशा रोड पर अगर कोई परेशान है तो उसकी मदद करना सीखो, उसका सहारा बनो, ना कि उसकी कमजोरी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दूसरे भाइयों को शेयर करो।